নমস্কার দর্শক বন্ধুরা, ফিশিং লাইন চ্যানেলে আপনাদের স্বাগত জানাচ্ছি। এখন যে ভিডিওটি দেখছেন সেটি বুনোকালীতলা পুকুরে মাছ ধরা ভিডিওটা অনেক দিন আগেই তোলা, যখন মাছ ধরা চলছিল। তো আসুন এখানে দেখব কী মাছ ধরা হয় এবং মাছের সাইজ কী থাকে না থাকে সেটা দেখার জন্য পুরো ভিডিওটা দেখব। এবং ভালো লাগলে চ্যানেলটিকে লাইক শেয়ার সাবস্ক্রাইব अवश्य করবেন। तो देखते থাকুন बाकी वीडियोटी। वेलकम व्यूअर्स, फिशिंग लाइन चैनल में आप लोग का स्वागत है। अभी जो वीडियो आप लोग देख रहे हैं ये है बुनोकालीतला तालाब का वीडियो है, जहाँ पे एक आदमी मछली को फंसा चुका है और ये मछली को उठाने की कोशिश में बाएं तरफ थोड़ा जा रहा है। तो आइए देखते हैं यहाँ पे ये आदमी कौन सा मछली को उठाता है और मछली का साइज भी कौन सा रहता है। तो देखने के लिए देखिए पूरा वीडियो, और अगर अच्छा लगे तो चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।